मध्य प्रदेश में ठंड का कहर जारी है। प्रदेश के दमोह जिले में बारिश व ओलावृष्टि से जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। हटा तहसील के लगभग दर्जन भर से अधिक गांवों में ओलावृष्टि व बारिश से खेतों में खड़ी फसलों को काफी नुकसान हुआ है, जिससे किसानों के चेहरों पर चिंता साफ देखी जा रही है। बारिश और ओले से सबसे ज्यादा नुकसान चने की फसलों को हो रहा है। तो बता दें कि लगातार ठंड का कहर मध्य प्रदेश में जारी है। इसी बीच दमोह जिले में बारिश व ओलावृष्टि से जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया। हटा तहसील के लगभग दर्जन भर से अधिक गांव में ओलावृष्टि व बारिश से खेतों में खड़ी फसलों को काफी नुकसान हुआ है, जिससे किसानों के चेहरों पर चिंता साफ देखी जा सकती है। बारिश और ओले से सबसे ज्यादा नुकसान चने की फसलों को हो रहा है।